Sending Apache helicopters to Israel to kill Palestinians is not a matter for us Pakistani Muslims. What kind of diplomacy? इसी diplomacy की तो मैं खिलाफ हूँ. यही तो diplomacy की मैं आपको कह रहा हूँ कि this is just lip service going on right now. If anyone was serious against Israel, there should have been a totally different kind of movement in Pakistan, especially politically. ये जो politicians है ना, इन्होंने presidency वो set की हुई है कि आम youth तो ये समझता है कि यही है सही और सही करने का तरीका यही है कि जाकर UN में PTI ने speech दे दी इसराइल के खिलाफ या pro Palestine वैसे. We should have been from day one saying कि ये 5 बदमाश क्यों बैठे हैं जो 5 वीटो करते हैं जो सिक्योरिटी काउंसिल. हर दफा पूरी दुनिया इकट्ठी होती है इसराइल को वॉर क्राइम्स के खिलाफ पनिश करने के लिए और अमेरिका वीटो कर देता है. We should not go against Israel per se. We should go against that one bully that always vetoes the rest of against the rest of the world. जब भी human rights there's so many. इवन इसराइल के अंदर उसकी जो सुप्रीम कोर्ट के जज तक ने कह दिया कि हाँ वॉर क्राइम्स हम कर रहे हैं. उसके बावजूद में पूरी दुनिया इकट्ठी होकर जब रेजोल्यूशन पास करती है तो अमेरिका वीटो कर देता है. उसके खिलाफ क्यों नहीं बोल रहे हैं लोग? दैट्स द रियल कंटेंशन. अगर आपने पॉलिटिक्स करनी है तो जस्ट डू रियल पॉलिटिक्स. एटलीस्ट यूथ को सही और गलत की तमीज तो देना.